गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं सरोज दिल्ली से। दोस्तों, मैं ऑर्गेनिक गार्डनिंग करती हूँ, फ्रूट्स वेजिटेबल्स लगाती हूँ। लेकिन जो फ्लावर्स होते हैं उनके एक अलग ही जो होते हैं ना सुंदरता। आज ये 2 फ्लावर्स हमारे गार्डन में खिले हैं और इसका मैं काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रही थी। आप देखें कलर कितना सुंदर है, कितना सुंदर प्रकृति ने इसे बनाया है। और ये एक बल्ब से निकला है और ये मुझे बिल्कुल फ्री मिला है। ये मेरे पड़ोसी हैं, उन्होंने गिफ्ट दिया था।